हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू मधुस किचन। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही अमेजिंग नुस्खा सर्दियों के लिए खास। सर्दियाँ जैसे कि अभी जाने वाली हैं, तो आती जाती सर्दियों में भी हमारा जो है इम्यूनिटी थोड़ा कम हो जाता है, तो ट्राई करें ये नुस्खा। इसके लिए हमें 3 चीज़ें चाहिए: अदरक, कुछ तुलसी के पत्ते और शहद। अदरक, जिसको कि इंग्लिश में जिंजर भी बोला जाता है, इसमें एक जिंजरोल तत्व पाया जाता है जो कि मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ रखता है। ये एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों से भरपूर होता है। और तुलसी तो हमारे इंडियन घरों में आम पाई जाती है। ये नेचुरली इम्यूनिटी बूस्टर है और ये रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को दूर रखने में हमारी मदद करती है। नेक्स्ट हमारे पास है शहद। शहद भी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और ये कफिंग एंड स्नीजिंग यानी कि बेसिकली जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स है हमारी, उनको दूर रखने में हमारी मदद करता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएं हम ये काढ़ा। सबसे पहले हमने अदरक को छील लेना है अच्छे से, सारा छिलका इसका उतार देना है, क्योंकि अगर इसका छिलका रह गया तो वो मुंह में आएगा और उसका एक अच्छे से सिरप नहीं बन पाएगा। तो देखिए, जैसे कि मैंने यहाँ से सारा एक्स्ट्रा उतार दिया है जो भी हमें नहीं चाहिए, और छील लिया है अदरक को अच्छे से। ये मैंने थोड़ा सा अदरक छील के रख लिया है अपने पास। उसके बाद मैंने लिए हैं तुलसी लीव्स। इनको अच्छे से धो लेना है हमने, क्योंकि तुलसी का पौधा बाहर होता है तो थोड़ा धूल मिट्टी पड़ जाती है। उसके बाद हमने लिया है शहद। इनको आप जितना भी लें, ये तीनों सेम क्वांटिटी में लें। उसके बाद अभी हमने अदरक को ग्रेट कर लेना है अच्छे से, क्योंकि अदरक का रस निकालने के लिए बेस्ट मेथड है इसको ग्रेट करना। अगर हम कट करेंगे तब भी इतना अच्छे से रस नहीं निकलेगा। जब हम इसको ग्रेट करते हैं तो इसका अच्छे से रस निकल आता है। देखिए, अदरक हमारा ग्रेट हो गया है। ये मेरे पास काफ़ी सारा अदरक का जो है चूरा बन गया है। अब हम इससे इसका रस निकाल लेंगे। इसको हमने एक छलनी की मदद से निकालना है। एक छलनी में हमने अदरक, सारा ग्रेटेड अदरक जो है वो डाल देना है और उसको चम्मच की मदद से दबाना है, ताकि जो इसका रस है वो अच्छे से निकल पाए। ये देखिए कितना सारा रस निकल आया है इसका। ये बहुत बढ़िया रहता है खांसी ज़ुकाम के लिए। अगर आपको खांसी उठ रही है बार बार, तो अदरक का रस सबसे बेस्ट चीज़ है उसके लिए। ये जो हमारे पास अदरक का फूंस बच गया है अभी, जिसमें से हमने रस निकाल लिया है, ये भी हम यूज़ कर सकते हैं चाय वगैरह में डालने के लिए। नेक्स्ट हमने तुलसी का रस निकालना है। तो तुलसी के पत्तों को हमने कूटना है ताकि हम उसमें से रस निकाल सकें। तुलसी के पत्ते डाल लिए हैं और इसके साथ हमने ऐड करना है थोड़ा सा पानी, ताकि जो रस है तुलसी के पत्तों का वो अच्छे से निकल पाए। इसको कूटते रहें जब तक आपको नहीं लगता कि थोड़ा रस निकलना शुरू हो गया है। देखिए, हमने थोड़ा सा पानी डाला है इसमें, ताकि इसका जो रस है वो निकल सके अच्छे से। अभी इसका तुलसी का रस निकल चुका है। हमने सेम छलनी में डालना है इसको, जैसे हमने अदरक का रस निकाला था। अच्छे से प्रेस करके इसका तुलसी का जो रस है हमारे पास निकल आएगा। अभी हमारे तीनों मेन इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो रेडी हो चुके हैं। बस अभी हमें इनको मिक्स करना है और हमारा काढ़ा तैयार हो जाएगा। पहले हमने अदरक का रस शहद में मिक्स कर देना है, और फिर तुलसी का जो हमने रस निकाला है वो भी हमने इन दोनों चीज़ों में मिक्स कर देना है। इसको अच्छे से चलाना है इसको, ताकि मिक्सचर रेडी हो जाए, एक प्रॉपर मिक्सचर बन जाए, सिरप जैसा बन जाएगा ये। देखिए, धीरे धीरे मिक्स हो जाएगा और अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसको बस चलाते रहना है। धीरे धीरे ये तीनों चीज़ें मिक्स हो गई हैं आपस में और हमारा काढ़ा तैयार है। इसको बस सोने से पहले रात को 1 चम्मच लीजिए और आपको सर्दी खांसी नहीं सताएगा। इतना सा क्वांटिटी लें आप रात को सोने से पहले।
वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, और अगर आपको अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। और जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ जाके चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।